لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة آج کی تاریخ 8 ربیع الاول اگرچہ یہ جلوس ہماری جیسا کہ بزرگوں سے ہم نے سنا 1904 1904 اور غالباً جو ہے وہ دنیا کا پہلا جلوس ہے اس نوعیت کا مگر بزرگوں نے تاریخ معین رہے اس لیے آدمی 8 دن میں کنفیوز نہ ہونے پائے اس کو طے کر دیا کہ بقید رویت 29 تو کبھی جب چاند 30 کا ہوتا ہے تو یہ جلوس 7 ربیع الاول کو ہوتا ہے جب چاند 29 کا ہوگا تو یہ جلوس 8 کو تو جس سال 7 کو ہوتا ہے اس سال تو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن جس سال 8 کو ہے تو 8 ربیع الاول ہمارے اور آپ کے 11ویں امام امام حسن عسکری سلام اللہ علیہ کی شہادت کی تاریخ ہے دیکھیے یوں تو روایات آپ دیکھیں گے اماموں نے خود کہا ہے ہماری آپ کی کیا اوقات ہے امام حسن نے فرمایا لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ اے حسین تمہارے دن سے بڑا کوئی دن لیکن پھر بھی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کربلا کے غم سے بڑا کوئی غم نہیں ہے حتیٰ وہ امام ہمارا آج جن کے والد کی شہادت کی تاریخ ہے اس امام زمانہ کا بھی فقرہ ہے وَلَأَبْكِيَنَّ عَلَيْكَ بَدَلَ الدُّمُوعِ دَمًا اے جد اے حسین اگر روتے روتے آنسو خشک ہو جائیں تو ہم خون کے آنسو روئیں گے مگر رونا بند نہیں کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کربلا سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے مگر 2 منٹ اپنے امام کو ان کے والد کا پرسہ تو دے لینا 2 منٹ میں کچھ زیادہ نہیں پڑھوں گا بس ایک داستان ہمارے امام کا اخلاق کیا تھا انداز کیا تھا کل کو اگر ہم سے پوچھ لیا گیا کہ اتنا بڑا مجمع ہم نے تم کو دیا تھا تم نے میرے بابا کے بارے میں کیا کہا مسجد ہے جلدی سے میں آگے اپنی منزل پر مسجد ہے امام عسکری سلام اللہ علیہ بیٹھے ہیں کچھ چاہنے والے ہیں مسجد کے دروازے پر ایک شخص آتا ہے اور جو منہ میں آیا اس کے اس نے امام عسکری علیہ السلام کو بکنا شروع کیا ظاہر سی بات ہے چاہنے والے موجود تھے اصحاب موجود تھے سب کو تو جوش آئے گا نا حضرت نے کہا کوئی نہیں جواب دے گا سب لوگ خاموش رہیے اچھا جب کوئی جواب نہیں ملے گا تو اکیلا آدمی کب تک چیخے گا چپ چاپ چلا گیا دوسرے دن حضرت نے پوچھا کہ وہ بندہ کہاں رہتا ہے تو کسی نے کہا صاحب مدینے کے باہر اس کی اپنی کھیتی ہے وہ وہاں کھیتوں میں کام کرتا ہے امام اپنی سواری پر تشریف فرما ہوئے اس کے کھیت میں چلے گئے اب وہاں سے وہ چیخ رہا ہے اب میرا کھیت خراب کر دو گے میرا کھیت برباد کر دو گے امام چلے جا رہے ہیں اس کے پاس پہنچے فرمایا سلام علیکم آدمی اگر کسی سے خوش ہے تو جواب کا انداز اور ہوگا کسی سے ناراض ہے دشمن ہے تو اس کے جواب کا لہجہ اور انداز اور ہوگا امام نے کہا سلام علیکم اب اس نے اپنے انداز میں جواب دیا ہوگا حضرت نے فرمایا کیا کر رہے ہو
अब देखिए दुश्मन ने तो वैसे ही जवाब, देख नहीं रहे आप खेती का काम है। हजरत ने पूछा कम गरेमत, कितना लगाया होगा खाद में, पानी में वगैरह वगैरह, कितना खर्च किया होगा तुमने? उसने कहा 100 दिरहम। हजरत ने पूछा कितना मिलने की तवक्को है? अब देखिए जब दुश्मन है ना तो सही सवाल को भी उल्टा समझता है। इमाम ने कहा कि कितना लगाया होगा? उसने कहा 100। कितना मिलने की तवक्को है? उसने कहा कोई हम अल्लाह है, हम गैब जानते हैं, हमको क्या पता कितना मिल जाएगा। हजरत ने कहा भाई पूरा सवाल तो समझो, मैंने ये नहीं पूछा कितना मिल जाएगा, मैंने पूछा कितने की तवक्को है। आदमी काम करता है तो उसकी एक तवक्को होती है ना। उसने कहा 200। हजरत ने जेब में हाथ डाला, 200 की थैली निकाली, कहा जो तुम्हारी तवक्को है अल्लाह उसको पूरा करे, ये मेरी तरफ से हदीयतन रख लो। ये कह के इमाम चले आए। ये दर्स है हम सब लोगों के लिए, इमाम के जो है वो आदात और उनका अखलाक। अब वो बैठ के सोच रहा है कि हमको जो समझाया गया कहीं वही तो गलत नहीं है, इनको कैसे पता कि हम 100 बताएंगे 200 बताएंगे, और ये घर से थैली बना के उसी हिसाब से लाए हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम ही गड़बड़ हैं। देखिए ये अखलाक है अहले बैत का। बात खत्म हो गई, इमाम चले आए। फिर वही वक्त आया दूसरे दिन, मस्जिद है, मस्जिद का गेट है, इमाम है, असहाब हैं, आया मस्जिद के दरवाजे पर और खड़ा होके आयत पढ़ता है। इमाम को देखता है, कहता है अल्लाह आलम हैथ यजअल रिसालता, खुदा खूब जानता है अपनी रिसालत किस खानदान में रखे। सवाल ये है कि एक आदमी गाली दे रहा है, बुरा भला कह रहा है, उसके बावजूद आप इस अंदाज से पेश आ रहे हैं, इसके पीछे राज क्या है? इसके पीछे राज वो है जो मैंने आयत पढ़ी है। आयत क्या थी? कुरान कहता है ऐ साहिबान ईमान बचाओ अपने को और अपने अहलो अयाल को जहन्नम के उस आग से जिसका ईंधन इंसान है और पत्थर है। मतलब हमारा अकेले का मोमिन होना काफी नहीं है, अकेले का मुत्तकी होना काफी नहीं है, जब तक अपने साथ साथ अपने बाल बच्चों की फिक्र न की जाए। हर आदमी की औकात अलग अलग होती है। हम हैं, हमारे एक बीवी है, दो बच्चा, हमारी जिम्मेदारी वहीं तक है। अल्लाह ने पेश नमाज बना दिया, जिम्मेदारी बढ़ जाएगी। अल्लाह ने इमाम जुमा बना दिया, जिम्मेदारी बढ़ जाएगी। अल्लाह ने नबी बना दिया, जिम्मेदारी बढ़ जाए। अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बना दिया, तो अब चाहे जितना आपको सताया जाए बर्दाश्त कीजिए, सबकी नजात की फिक्र कीजिए। रहमतुल लिल आलमीन इस दुनिया से चले गए, तो अब जो उनकी जगह पर होगा उसकी जिम्मेदारी है घर जला दिया जाए। यही वजह है, हदीस मशहूर है, पैगंबर ने फरमाया आना वालियुन अबवा हाज़िहिल उम्मा, हम और अली इस उम्मत के बाप हैं। हम लोग दो बच्चों के बाप हैं, चार बच्चों के बाप हैं, नबी उम्मत के बाप हैं, अली उम्मत के बाप हैं। अब अली इस दुनिया से चले गए, उम्मत यतीम हो गई, अब कोई बाप नहीं है। का जो जमाने का इमाम है वो उम्मत का बोलिए बाप है। हर इमाम अपने जमाने में उम्मत का, और अगर ये ना होता तो 1000 के लश्कर हुर का सबको पानी ना पिला देते। मौला ये क्यों किया आपने, दुश्मन है? का देखो तो अब सुबह आशूर देखा, उन्हीं 1000 में से 4 चले आए, शहीद होके अलैहिस्सलाम हो गए। उम्मत के बाप जवाब देगा, अगर 4 नजात पा सकते हैं तो 4 के लिए हम 1000 को पानी पिला सकते हैं। और ये मिजाज सारे लोगों का है। अब मैं आगे अपनी मंजिल पर, सहर साहब से माजरत के साथ कि 8वें इमाम की शहादत इतना मेरे ख्याल से शायद लाजिम था। आप देखें ये पूरे कर्बला के वाकये में शाम में ये काफिला दाखिल हुआ। ये किसी बच्चे की बात नहीं है, बूढ़ा आदमी डॉक्टर साहब नाके के, बहुत तवज्जो सुनिए, अब ये मसाइब शुरू हो गए। इमाम के नाके के पास, खुदा की कसम अगर इमाम ने इजाजत न दी होती ना कि बताओ हमारे चाहने वालों को कि हम पर गुजरी क्या है, ये बातें पढ़ने के लायक नहीं है।
امام کے ناقے کے پاس آتا ہے جب یہ قافلہ شام میں داخل ہو رہا تھا. آگے کہتا ہے اللہ کی حمد جس نے امیر المومنین یزید لعنت اللہ علیہ کو فتح و نصرت عطا کی اور تمہارا جھوٹ ظاہر کیا. دیکھ رہے ہیں آپ یہ معمولی چیز ہے, آپ ہم ہوتے جوش آتا نہیں آتا. جلال آتا نہیں آتا, لیکن کیا کلیجہ ہے, امت کے باپ ہیں یہ, بڑے پیار سے اور محبت سے فرمایا هل قرأت القرآن یا شیخ, اے بزرگوار قرآن پڑھا ہے؟ قال الشيخ نعم ہاں پڑھا ہے. هل قرأت هذه الآية قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قال الشيخ نعم پڑھا اس آیت کو؟ کہتا ہاں. فرمایا فنحن القربى يا شيخ, وہ قربا ہم ہیں بھیا جس کی محبت کی بات ہو رہی ہے. هل قرأت هذه الآية واعلموا أنما غنمتم من شيء فلله خمسه وللرسول ولذي القربى. جب تم کو کچھ مال غنیمت مل جائے تو اس میں خمس ہے اللہ کے لیے, رسول اللہ کے لیے اور قربا کے لیے. پڑھی ہے یہ آیت؟ اس نے کہا ہاں پڑھا ہے. فنحن القربا, بھیا وہ قربا ہم ہیں. وآت هل قرأت هذه الآية وآت ذا القربا حقه, قربا کو ان کا حق دے دو. فدک والی آیت پڑھا ہے؟ کہاں پڑھا ہے؟ کہ وہ قربا ہم ہیں. اور اگلا تو غضب کر دیا امام نے, فرماتے ہیں هل قرأت هذه الآية انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. پڑھا ہے؟ قال الشيخ نعم ہاں پڑھا ہے. حضرت نے کہا بھیا ہم وہی اہل بیت ہیں جس کی طہارت کا اعلان قرآن میں ہے. اب تو وہ صاحب حقہ بکا ہو گئے, ہم کو کیا بتایا گیا, یہ کیا کہہ رہے ہیں. شرمندہ ہوا, امت کا باپ یہ ہے, گالی کھا کے جنت تک پہنچانا چاہتے ہیں. آ کے کہتا ہے قسم کھاؤ تم لوگ وہی ہو, ہم آپ ہوتے تو کیا کہتے, بھاگو یہاں سے, قسم کھاؤ قسم کھاؤ. لیکن یہ امت کے باپ ہیں, سب برداشت کریں گے, تم صحیح راہ پر آ جاؤ, سب برداشت کریں گے, تم نجات پا جاؤ, قسم کھاؤ تم لوگ وہی ہو. فرمایا واللہ نحن ہم, خدا کی قسم ہم لوگ وہی ہیں. جیسے ہی سنا کہ امام نے یہ فرمایا آتا ہے حلی توبہ یا ابن رسول اللہ, اے فرزند رسول معاف ہو جاؤں گا, کیا کلیجہ ہے. فرماتے ہیں اس کے بیٹے ہیں نا جس نے حور کو معاف کیا. فرماتے ہیں بے شک ان تبت تاب اللہ علیک, بالکل توبہ کر اللہ معاف کرنے والا ہے. اس نے توبہ کی. روایت کہتے فبلغ یزید ابن معاویہ حدیث الشیخ فامر فقتل, یہ خبر یزید تک پہنچی, اس نے کہا مار دو. کبھی غور فرمائیے کہ اس نے کیوں کہا مار دو. یہ ایک آدمی ٹھیک ہوا ہے نا, یہ ایک آدمی ٹھیک نہیں ہوا ہے. یہ جہاں بیٹھے گا, جس چوراہے پہ جائے گا, جس چائے کی دکان پہ جائے گا, وہاں بیان کرے گا یہ ہوا یہ ہوا, تو یہ ایک توبہ کرنے والا نہیں ہے, ایک پورا نیٹورک بن جائے گا. مار دو اس کو. یہی وجہ ہے آپ اگر کہیں سنتے ہو تو یوٹیوب کا زمانہ ایسا ہوا اور یزید کو پچھتاوا ہوا, یہ سب بکواس کی بات ہے. نہ کوئی پچھتاوا ہوا, نہ کوئی شرمندگی ہے, خوف تھا. جناب زینب کی تقریر, امام سجاد کے خطبے, ان کا اخلاق. نتیجہ یہ ہوا کہ ایسا چینج ہونے لگا شام کہ لوگوں نے رائے دی سرکار بچانی ہے, ان کو یہاں سے ہٹاؤ. یہ دماغ میں نہ رکھیے گا, ترس کھا کے آزاد کیا ہے. جب چولے ہلنے لگی حکومت کی تو مجبوراً آپ کو آزاد کر دیا, چاہے یہاں رہیے چاہے مدینے جائیے. ہم پھوپی سے بات کر لے پھر جواب دیتے ہیں. پھوپی اماں ہم آزاد کر دیے گئے. فرمایا بیٹا یزید سے کہہ دو ایک مکان خالی کرا دے, جب سے میرا بھائی مارا گیا ہے میں نے اپنے بھائی کا ماتم نہیں کیا ہے.
हमारे भाई सहर अर्शी ने मसायब का एक गोशा पेश करके इशारा दिया है कि इस पंस मंजर में पढ़ो, तो उधर धीरे धीरे चल रहा हूं मैं इंशाअल्लाह। कितने दिन मजलिस हुई मालूम है? 7 दिन, फकत 7 दिन। लेकिन इस 7 दिन में इतना इनकलाब आया। अभी तो एक किस्सा सुना चुका मैं कि जब ये काफिला आया था तो कैसी बदतमीजियां हो रही थी। ये शाम की औरतें निकली थी तमाशा देखने के लिए, मगर इस एक हफ्ते में इतना इनकलाब बरपा हुआ कि जब ये काफिला चला है औरतें फिर निकली हैं घर से, मगर तमाशा देखने के लिए नहीं, रुखसत करने के लिए। बस आमादा हो जाइए, आमादा हो जाइए। खुदा रावी कहता है जोहर की नमाज का वक्त था, मैं इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की बारगाह में आया। इमाम मुसल्ले पर थे, देखा कि नमाज के बाद इमाम का सर सजदे में है और एक तूलानी दुआ कर रहे हैं आपके लिए सजदे में। मेन जुमला उन दुआओं के जो सजदे में इमाम ने किए मालूम है? रावी कहता मैंने सुना इमाम सजदे में दुआ कर रहे थे, वरहम असरखत लती कानत लना, पालने वाले उन चीखों पर रहमत नाजिल फरमा। दिन है आज, ये नहीं है कि चलो कल फैजाबाद चले जाएंगे, कल फला जगह चले जाएंगे, कल आज ये आखिरी है। दिल भर के रो लीजिए, अगले साल का किसी का भरोसा नहीं। आदमी कोई आवाज पहचान पाए ना पहचान पाए, औलाद तो अपनी माँ की आवाज पहचानता है ना। जब मैं यहाँ तकरीर करता था तो पिछले साल तक वहां पीछे से आवाज आती थी, मैं सुनता था कि मेरी माँ रो रही है। आज कब्र के कोने में है, नहीं है ना, किसी का कोई भरोसा नहीं है। कौन अगले साल रहेगा, कौन रो लो। काफिला चल पड़ा, आज भी औरतें निकली हैं मगर तमाशा देखने नहीं, रुखसत करने के लिए। बल्कि यहां तक बास किताबों में है कि ये जो औरतें निकली हैं रुखसत करने के लिए, मरहूम इश्तिहारदी लिखते हैं कि एक औरत ऐसी नहीं थी जिसके जिस्म पर सियाह लिबास ना रहा। काफिला चल पड़ा, आगे आगे अमारियां हैं, पीछे पीछे शाम की औरतें। एक मंजिल वो आई कि जब कारवां आगे बढ़ जाए ये शाम की औरतें वापस हो जाएं, कि तारीख कहती है जनाबे जैनब ने हमारी रोकी, महमिल का पर्दा हटाया, एक निगाह शाम की औरतों पर डाली। समझ गए आप ना, मजलिसें सुनते सुनते बड़े हुए हैं। महमिल का पर्दा हटाया, एक निगाह औरतों पे डाली, फरमाती है शाम की बीबियों हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं, तुमसे कुछ नहीं मांगते, बस इतनी ख्वाहिश है। जब हम आए थे हमारे साथ एक 3-4 बरस की बच्ची थी जिसे बुलबुले हुसैन कहते, हम तो जा रहे हैं यतीमा को तुम्हारे दरमियान छोड़े जाते, तुमसे इतनी ख्वाहिश है हमारी बच्ची को अकेला मत छोड़ देना, तन्हा मत छोड़ देना, कभी कभी आके हमारी बच्ची की कब्र पर एक शमा रोशन कर। अजीब मसलहत है, वाकई अजीब है, अजीब है। पूरे काफिले में सबसे ज्यादा जो अपने वतन को और बाप को याद करती थी वही इस काफिले में नहीं है। हाँ अजीब है, निकलना हुआ बारिश होने लगी, जहन में आता है ना, अरे बादल आज बरस के तू क्या करेगा। काश आशूर के दिन बरस गया होता।
काश करबला में बरस गया होता। जज़ाकुम रब्बुकुम, रो चुके आप और वक्त यह है कि यहीं पर तकरीर को खत्म कर दिया जाए, मगर अब अगले साल तक कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा। कितना बर्दाश्त किया है इस यतीमा ने, दो तीन जुमले बस। ऊंट को चलते देखा है, नहीं तो अभी निकलिएगा ना तो अमारियों पे गौर कीजिएगा। ऊंट जब चलता है तो ऊंट की पुश्त आगे होती है पीछे होती, देखा है ना। इसीलिए ऊंट पर कोई खाली नहीं बैठता, नहीं संभल पाएगा। कजावा रखा जाता है ताकि पकड़ के बैठ सके। बड़ा आदमी नहीं संभल सकता, चे जाए के चार साल की बच्ची। औलाद वालों जरा तवज्जो करो, जिनके सीनों में माँ का दिल है, जिनके सीनों में बाप का दिल है, परवरदिगारा इस मजमे में जो आए हैं जिनके औलाद है उनके बच्चों को सलामत रख। जिनको औलाद से नहीं नवाजा खुदा, इस यतीमा का वास्ता है साहिब औलाद का। नतीजा ये हुआ कि उस बच्ची को अकेली पुश्त पर ऊंट के बिठाल दिया गया, नहीं संभल पाएगी ना। कुछ दूर चलता है ऊंट, बच्ची गिर जाती है, कुछ दूर चलता है गिर जाती है। जब नहीं संभल पाए, अकल से बताइए क्या करना चाहिए था। किसी बुजुर्ग बीबी को दे देते कि नहीं संभल पा रहे, लो पकड़ के बैठ जाओ। अरे कोई नहीं, माँ मौजूद थी ना, माँ को दे देते भाई संभाल के बैठ जाओ। लेकिन जानते इन मलूनों के आगे क्या किया, जब बच्ची कई बार गिर गई तो बजाय इसके किसी बुजुर्ग को दे देते, बच्ची को ऊंट की पूंछ पे बैठला घर का। रस्सियों से बांध दिया गया, अब ऊंट चलता है, पुश्त आगे होती है पीछे होती है, पहले लिबास फिर खाल। तभी तो गस्साला ने पूछा था ना, किस मरज में मुब्तला हुई। रिवायत कहती है कि किसी यतीम बच्चे के सामने अपने बच्चों से इजहार मोहब्बत मत करो, कहीं ऐसा ना हो कि उसको अपना बाप याद आ जाए। रिवायत कहती है कि कैद खाने के दरवाजे पर बैठ जाती थी, जब कोई आदमी अपने बच्चे की उंगली पकड़ के गुजरता था तड़प के पूछती थी, भूभी अम्मा मेरे बाबा कहाँ है, भूभी अम्मा मेरे बाबा कहाँ है। कहते हैं एक दिन सोते सोते ख्वाब से बेदार हुए और जैसे ही आंख खुली पहला सवाल, फूफी अम्मा बेटा बाबा कहाँ गए। बाबा हाँ अभी तो आए थे, अभी आगोश में लिए थे, अभी प्यार कर रहे थे। बीबियां समझ गईं, जब आपकी आवाज बुलंद हो गई है तो सोचिए कैद खाने का क्या आलम हुआ होगा। आवाज बाहर पहुंची, ये यजीदी नए नए जुल्म और सितम ईजाद करते थे, गढ़ते थे, जिसका कहीं पीछे कोई तसव्वुर नहीं है। अल्लाह जितने लोग हैं खुदा सब का साया उनके बच्चों पर बाकी रखे। खुदा न खास्ता किसी ऐसे आदमी का इंतकाल हो गया जिसके तीन चार साल का बच्चा है, आपसे मेरे ताल्लुकात हैं उसके, आप उसके घर ताजियत में गए, आना जाना बच्चा आपको पहचानता है, जैसे उसने देखा दौड़ के लिपट गया अंकल अम्मू, कैसे समझाइएगा। तीन चार साल के यतीम बच्चे को समझाने का क्या तरीका है। आदमी गोद में ले लेगा, मुंह चूमेगा, पेशानी चूमेगा, सर पे हाथ रखेगा, बेटा पापा नहीं है हम हैं, घबराओ मत, नहीं होगा लेके बाजार चला जाएगा, ये खा लो ये। यही तो यतीम बच्चों को बहलाने का तरीका है। आज तक सुना कहीं आपने कि किसी यतीम बच्चे को बहलाने के लिए उसके बाप का कटा हुआ सर भेजा जाए।
जज़ाकुम रब्बुकुम बस आखिरी। सुना कहीं आज तक आपने कि किसी यतीम बच्चे को बहलाने के लिए उसके बाप का सर भेजा जाए, सरपोश से ढक के कैद खाने में लाया गया। जनाबे ज़ैनब का एक लकब है अकीले बनी हाशिम, अकीलतुल कुरैश। समझ गई, दौड़ के आती है मत ले जाओ, बच्ची है यतीम है नहीं बर्दाश्त कर पाएगी। इन जालिमों को तरस नहीं आया, ला के बाप का कटा हुआ सर, सरपोश से ढका हुआ बच्ची के सामने रख दिया। अभी वो ढका हुआ है ना, आप सोचिए बच्ची को क्या दिमाग में आया होगा, उसको तो नहीं मालूम है ना क्या है। आप बताऊं मैं आपको जो किताबों में है कि बच्ची ने क्या सोचा कि इसके नीचे क्या होगा। जब ला के सरपोश से ढका हुआ रख दिया गया तो एक मर्तबा यतीमा ने गौर से जनाबे ज़ैनब को देखा, फरमाते फूफी अम्मा मैंने खाना कब मांगा था। मैंने खाना कब मांगा था। अरे बच्ची समझी बहलाने के लिए खाना आया है, सरपोश हटाया बाप का कटा हुआ सर रुखसारे पे रुखसारा रख दिया। इतना रोय कि रोते रोते हकीकत में बच्ची बाप के पास।